Hello and welcome back to my channel, which is AMS MBBS Lectures. In today's session, we're going to start a new chapter from general bacteriology, that is antimicrobial agents and the antimicrobial resistance, guys. Take care. Now, before starting, I am like very happy to announce that our channel has crossed 100 subscribers, guys. I'm really happy and thankful to each and every one of you who subscribed to my channel, who shared that we all together grew to 100 subscribers, guys. It's more than 100 right now, and I'm really happy for that thing, guys. Keep sharing my channel, keep supporting me, and most importantly, comment down so that I will get to know that what changes I'm supposed to make, what you all want, okay? Then accordingly, I will plan my entire thing to make this thing. And definitely, right now, I am in my third year, so definitely, thoda academics and कुछ चीजों का हैंडल करने में थोड़ा इधर उधर हो जाता है गाइस. दैट्स द रीजन बहुत लाइक आई एम रिकॉर्डिंग दिस थिंग आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम बिकॉज इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट बिकॉज टू मेक द एंटायर प्रेजेंटेशन ओके देन टू प्रैक्टिस द होल थिंग देन टू रिकॉर्ड इट देन एडिट इट एंड देन अपलोड इट. सो इट्स एक्चुअली अ लॉन्ग प्रोसेस बट आई एम ट्राइंग माई बेस्ट. आई एम ट्राइंग टू अपलोड इट ओके एज सून एज पॉसिबल ओके और वेन एवर आई टेक ओके आई गेट टाइम आई डेफिनेटली अपलोड इट. वंस अगेन थैंक यू सो मच. विद दैट, let's get back to the topic, guys. We are starting a new chapter, that is antimicrobial agents and resistance, guys. So the first thing that we are going to cover up, that is the overview. Okay, as usual, I start with the overview of the chapter, guys. So jab hum ye chapter padhte hai, what are the important topics that we have to cover up? So first of all, we are going to start the discussion with antimicrobial agents. Okay, jiske andar we are going to cover up only two things. That is, first of all, I'm going to let you all know the definition, guys. Okay, after covering up the definition, we are going to do something that is called as the classification. Okay, there are various ways through which we can classify the antimicrobial agents. Okay, so wo cheez hum log dekhenge. The second topic to be discussed under this category comes out to be your antimicrobial resistance. Now this topic, again, very important because you have to cover up the difference. First of all, definitely the definition is going to be covered up, that is, what do we mean by antimicrobial resistance, and then we are going to cover up something that is called as the acquired resistance and what is intrinsic resistance. Okay, and isi topic ke under there is a small thing that we have to cover up, and that is called as the mutational resistant. Okay, mutational resistance and something called as the transferable resistance. Okay, difference between the two. So that is something that we have to cover up under the second topic. And lastly, we're going to end the chapter by covering up a short topic, that is mechanism of resistance. Okay, so in and all, there are four mechanisms that we are going to discuss under this topic. Okay, so starting with the very first one, that is called as antimicrobial agents, guys. Okay, but before starting, okay, ye sare jo topics hai, okay, you are definitely going to study in much great details under something called as your pharmacology. So pharmacology mein anyhow you are going to cover up the same topic in much great details, guys, especially jo drugs hai uske point of view se. But again, माइक्रोबायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से ओके जो ये सेकेंड टॉपिक है थोड़ा अलग है गाइस. ठीक है, एंड फार्माकोलॉजी के अंदर आप ड्रग वाइज स्टडी करोगे द मैकेनिज्म ऑफ ईच एंड एवरी इंडिविजुअल क्लास ऑफ ड्रग के ऊपर आप स्टडी करोगे उनका रेजिस्टेंस कैसे डेवलप होता है. ठीक है, बट राइट नाउ फ्रॉम माइक्रोबायोलॉजी आई एम जस्ट ओके कंबाइनिंग ऑल द पॉसिबल मैकेनिज्म्स ऑफ रेजिस्टेंस अंडर वन सिंगल स्लाइड. ठीक है, तो वो हम लोग यहाँ पे कवर अप करेंगे माइक्रोबायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से. ठीक है, तो अगेन ये जो पूरा सेशन होगा, जो आने वाले वीडियोस होंगे, आई एम प्लानिंग टू ओके शूट और कवर अप द टॉपिक अंडर थ्री सेपरेट वीडियोस फॉर दिस थ्री सेपरेट टॉपिक्स, गाइस. ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंगली सारे वीडियोस आएंगे, एंड आई हैव ट्राइड टू कीप इट अ बिट शॉर्ट एंड प्रिसाइज फ्रॉम माइक्रोबायोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू बिकॉज फार्माकोलॉजी में एनी हाउ हम इसे ये सारे टॉपिक्स को और डिटेल में पढ़ने वाले ही हैं. ठीक है, तो एकदम शॉर्ट में होगा ये. तो विद दैट स्टार्टिंग द फर्स्ट टॉपिक, दैट इज एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स, गाइस. ठीक है, very simple, okay, in our lifetime, okay, every one of us, okay, कहीं ना कहीं कोई ना कोई फेस पे हमने एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स को कंज्यूम किया है. राइट, कोई भी इन्फेक्शन हुआ, कोई बीमारी हुई, हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं तो दे प्रिस्क्राइब अस टू समथिंग दैट इज कॉल्ड एज एंटीबायोटिक्स. यस और नो, दे गिव दिस थिंग, एंटीबायोटिक्स देती है. ओके, है ना, एंटीबायोटिक्स देती है. नाउ दिस एंटीबायोटिक्स व्हाट दे डू इज बेसिकली हमारे बॉडी में कोई भी टाइप का इन्फेक्शन है, मतलब कोई भी टाइप का माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उसको ये एंटीबायोटिक्स हमारे बॉडी के अंदर आइदर इट इज गोइंग टू किल इट और इट इज गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ और इट इज गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ. एंड ये जो एंटीबायोटिक हो सकता है, इट कैन बी अ नेचुरल सब्सटेंस और इट कैन बी अ सिंथेटिक सब्सटेंस और इट कैन बी अ सिंथेटिक सब्सटेंस. ठीक है, विच इज आइदर गोइंग टू किल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म और इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म.
Yes or no? I guess we know the terms right now. Killing of any. So any antimicrobial agent which is going to kill any agent. So we use a suffix called as cidal. Right? Similarly, if it is going to inhibit the growth, growth ko inhibit kar raha hai, so we know we are going to use a suffix that is called as static. है ना टर्म सुने हो गए बैक्टीरियाइडल ओके देन योर बैक्टीरियोस्टैटिक ऐसे टर्म्स हमने सुने हो गए राइट सो लेट्स हैव अ लुक ऑन द डेफिनेशन फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस दैट इज एंटीमाइक्रोबियल एजेंट इज डिफाइंड एज अ नेचुरल और अ सिंथेटिक सब्सटेंस दैट इज ओके केपेबल ऑफ किलिंग और इट इज गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ द वेरियस माइक्रोऑर्गेनिजम्स सच एज ओके कौन कौन से माइक्रोऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं वेस वी हैव बैक्टीरिया वी हैव वायरसेस वी हैव फंगाई एंड पैरासाइट Done with the definition. अब जो next topic हम लोग antimicrobial agents में cover up करने वाले हैं, that is all about the classification. ठीक है? Now before shifting over towards something called as classification, definition के अंदर is okay. We are going to cover up the two important okay classes. Okay, मैंने जैसे starting में बोला था कि in particular agents को we can classify okay by using various bases. Okay, बहुत सारे अलग-अलग तरीके होते हैं जिसके basis पे हम लोग इन agents को classify कर सकते हैं. ठीक है स्टार्टिंग के दो तरीके तो डेफिनेशन के अंदर ही ओके ऑलरेडी वी हैव स्टडीड स्टार्टिंग विद द फर्स्ट वन एंटीमाइक्रोबियल एजेंट्स किसके अगेंस्ट काम कर रहे हैं इट इज एक्टिंग अगेंस्ट विच एजेंट ओके अगर वो बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम कर रहा है तो वी नो इट इज समथिंग दैट इज कॉल्ड एज एन एंटी बैक्टीरियल यस और नो अगर वो एक वायरस के अगेंस्ट काम कर रहा है तो वी नो इट इज कॉल्ड एज एंटीवायरल सिमिलरली इफ इट इज एक्टिंग अगेंस्ट अ फंगा इट इज कॉल्ड एज एंटी फंगल Yes or no? And similarly, if a parasite against काम करेगा तो it is called as an anti-parasite, है ना? So this is the first basis of classification that is based on कि antimicrobial agent कौन से agent के against काम कर रहा है, कौन से microorganism के against काम कर रहा है mean to say. तो उसके basis पे आप antibacterial, antifungal, antiviral, antiparasitic ऐसे type के agents हो गए. तो first classification is done. Second, थोड़ा ऊपर जाते हैं the ability मतलब वो एंटीमाइक्रोबियल एजेंट क्या कर सकता है ओके इज इट किलिंग द ऑर्गेनिज्म और इज इट गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ ओनली अगर वो हम लोग के ऑर्गेनिज्म को किल कर रहा है तो आई ऑलरेडी लेट यू ऑल नो वी आर गोइंग टू यूज अ सफिक्स एंड दैट इज कॉल्ड साइडल एंड इफ इट इज गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म देन वी आर गोइंग टू यूज द टर्म स्टैटिक एंड जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल वी हैव द टू इंपॉर्टेंट टर्म्स दैट इज बैक्टीरियाइडल एंड बैक्टीरियोस्टैटिक तो स्टार्टिंग के अंदर जो दो बेसिस थे क्लासिफिकेशन के वो हम लोग ने डेफिनेशन के अंदर ही कवर अप कर दिया गया ठीक है लेट्स हैव अ लुक ऑन द फर्स्ट टू बेसिस जो भी उन्होंने यहाँ पे देखा डेफिनेशन के अंदर तो विद द फर्स्ट वन दैट इज कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट काम करने वाला है किसके अगेंस्ट काम कर रहा है तो उसके बेसिस पे एंटी बैक्टीरियल एंटी फंगल एंटी पैरासाइटिक एंटी वायरल एजेंट्स यस और नो सिमिलरली सेकेंड बेसिस जो होता है कि उसकी एबिलिटी मतलब ओके वेदर इट इज गोइंग टू किल द ऑर्गेनिज्म और इट इज गोइंग टू इनहिबिट अगर वो किल करता है तो वी आर गोइंग टू यूज द सफिक्स साइडल एग्जांपल बैक्टीरियाइडल ड्रग्स ओके सिमिलर इफ इट इज गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म द सफिक्स स्टैटिक इज समथिंग दैट इज यूज्ड एंड द एग्जांपल कम्स आउट टू बी बैक्टीरियोस्टैटिक ड्रग्स क्लियर हो गया पहले दो बेसिस क्लियर हो गए द थर्ड बेसिस इज वेरी इंपॉर्टेंट ओके द थर्ड बेसिस इज समथिंग दैट इज ऑन द अकॉर्डिंग ऑफ द सोर्स ओके According to the source, not so important, guys. Okay, my bad. Third classification is not so important. Why? Because ये simply divide करता है is something that is के source पे मतलब source कैसा है? क्या ये जो हम लोग के antimicrobial agents बने ये naturally produce हुए हैं? है ना by involvement of some group of microorganisms या फिर ये कोई chemical के through बने हुए हैं? Okay, they are synthesized some okay by some chemical methods or by using some chemical agents. अगर ये नेचुरली सिंथेसाइज हुआ है इट इज कॉल्ड एज एन एंटीबायोटिक्स यस बाय यूजिंग सम नेचुरल सब्सटेंसेस बाय सम ओके इन्वॉल्वमेंट ऑफ सम सर्टेन ग्रुप्स ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट्स आर कॉल्ड एज योर एंटीबायोटिक्स ऑन द अदर हैंड इफ आई से इट इज ओके केमिकली सिंथेसाइज इट इज कॉल्ड एज अ कीमोथेरापेटिक एजेंट बिकॉज ये केमिकल से बना हुआ है ठीक है तो अगेन ये जो गाइस है ये क्लासिफिकेशन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज राइट नाउ बहुत सारे सिंथेटिक एनालॉग्स जनरेट हो चुके हैं ठीक है दे हैव बीन सिंथेसाइज्ड ओके दे आर मल्टीपल सिंथेटिक एनालॉग्स दैट हैव बीन सिंथेसाइज्ड तो राइट नाउ ओके दिस क्लासिफिकेशन इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट और नॉट सो कॉमनली यूज्ड द फोर्थ बेसिस ऑफ क्लासिफाइंग दीज ड्रग्स कम्स आउट टू बी द बेस ऑफ ओके उनके साइट ऑफ एक्शन पे एंड उनका यूसेज ओके वी हैव थ्री इंपॉर्टेंट टर्म्स दैट इज व्हाट इज अ डिसइंफेक्टेंट ओके देन वी हैव एंटीसेप्टिक्स एंड वी हैव द एंटीबायोटिक्स ठीक है स्टार्टिंग विद द डिसइंफेक्टेंट्स ओके
मैंने बोला साइट ऑफ एक्शन, तो कहां पे काम कर रहा है डिसइंफेक्टेंट, व्हाट इज द साइट ऑफ एक्शन, यस इट इज एक्टिंग ऑन नॉन लिविंग सर्फेसेस, एंड व्हाट इज द यूसेज ऑफ दीज डिसइंफेक्टेंट, दे आर गोइंग टू डिस्ट्रॉय अ वाइड रेंज ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड दे प्रिवेंट देयर स्प्रेड, सिंपल. सेकेंड पे जाते हैं, दैट इज दिस ओके एंटीसेप्टिक्स. एंटीसेप्टिक्स व्हाट इज द साइट ऑफ एक्शन गाइस, इट इज बेसिकली अप्लाइड टू द लिविंग टिश्यूज, सो हियर दिस इज द साइट ऑफ एक्शन. And what is the usage? That is definitely it is going to use to reduce the infection. And last, the antibiotics. What is the site of action? It is within the body. It is acting inside the body in order to destroy the microorganism jo uska use ho gaya. So done with the fourth basis, that is based on the site of action and their usage. We have three important terms: disinfectants, antiseptics, and antibiotics. Theek hai? Simple do terms yaad rakhna hai. Kya uska? Site of action. If I say non-living surfaces पे apply करो, तो yes it is disinfectant. If I say it is for living tissues, तो answer is antiseptics. Okay? And if I say it is acting inside the body, within the body, तो answer is antibiotics. I hope this classification is also clear, guys. Now the last classification, again very very important one, that is called as okay based on their chemical structure and the mechanism of action. Very important, guys. ठीक है, chemical structure के basis पे एंड उनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बेसिस पे इन एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स को हम बहुत सारे क्लासेस के अंदर क्लासिफाई कर सकते हैं. जैसे कि वी हैव द वन विच इज गोइंग टू इनहिबिट द सेल वॉल सिंथेसिस, ओके द वन दैट इज द प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स, माइकोलिक एसिड, ओके सॉरी न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस इनहिबिटर्स, देन माइकोलिक एसिड सिंथेसिस इनहिबिटर्स, देन वी हैव द फोलिक एसिड सिंथेसिस इनहिबिटर्स एंड दोज एजेंट्स ओके विच आर गोइंग टू एक्ट थ्रू समथिंग दैट इज कॉल्ड एज द एक्टिंग ऑन द सेल मेम्ब्रेन. तो सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करना, सेल मेम्ब्रेन के सिंथेसिस को इनहिबिट करना, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करना एंड देन आपके न्यूक्लिक एसिड, माइकोलिक एसिड एंड फोलिक एसिड के सिंथेसिस को इनहिबिट करना. ओके, दीज आर द वेरियस क्लासेस ऑफ द ड्रग्स दैट आर इन्वॉल्व. ठीक है, एंड लेट्स हैव अ लुक ऑन सम एग्जांपल्स ऑफ ईच क्लास. जैसे कि सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट गाइस दैट इज योर बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स, योर पेनिसिलिन वगैरह. ओके, ऑल दिस थिंग, कार्बापेनम्स, पेनिसिलिन कम अंडर दिस कैटेगरी. अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव बैसिट्रेसिन, ग्लाइकोपेप्टाइड्स, phosphomycin, vancomycin. Then we have the protein synthesis inhibitors. Okay, now can anyone, a quick question to all of you, protein is synthesized in which organelle? Most okay important question, basic question guys. Yes, it is something synthesized inside the ribosome. Yes, and ribosomes ke paas do units hote hai, a small subunit and a large subunit, that is the 30s and the 50s. So definitely hum log and accordingly hamare protein synthesis inhibitors bhi do type ke hote hai guys. Either it is a 30S inhibitor or 50S inhibitor. 30S inhibitors mein aminoglycosides, tetracycline, stegocycline. 50S inhibitors mein chloramphenicol, clindamycin, linezolid, macrolides and streptogramin. Similarly, we have something called as the nucleic acid synthesis inhibitors. Okay, fluoroquinolones, metronidazole, rifamycins, okay. Cytoplasmic, jo hum log ki cell membrane hoti hai. Plasma membrane pe kaun act karta hai? Polymyxin B and daptomycin. मेटाबॉलिक पाथवेज यानी कि जो फोलेट सिंथेसिस के इनहिबिटर, सल्फोनामाइड, ट्राइमेथोप्रिम एंड कॉट्रिमोक्साजोल. अगेन गाइस, ये जो टॉपिक है, ये जो पूरा डिस्कशन है एंटी माइक्रोबियल्स का, ओके फार्माकोलॉजी के अंदर, ओके इट इज मच मोर डिटेल में इसको आप लोग स्टडी करने ही वाले हो. एनी हाउ, इसके लिए मैंने यहाँ पर इसको बहुत शॉर्ट एंड प्रिसाइज रखा. आई हैव नॉट गॉन कि ईच एंड एवरी क्लास के ड्रग्स का क्लासिफिकेशन, कौन कौन से मेंबर्स आते हैं, उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस, उनके इंडिकेशंस, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, ओके ये सारी चीजें मैंने एकदम डिटेल में यहाँ पे कवर नहीं किया. माइक्रोबायोलॉजी की टेक्सट बुक में भी आप चेक करोगे तो टेबल्स दिए हुए हैं, ओके यू कैन क्विकली रेफर दोज थिंग्स इफ यू वॉन्ट टू. ठीक है, बट इफ यू वॉन्ट द डिटेल्स ऑफ दिस थिंग फ्रॉम फार्माकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू, कमेंट डाउन. अगर पॉसिबल होगा देन मैं फार्माकोलॉजी से भी ये सारे टॉपिक्स को, या पर्टिकुलर कोई ग्रुप ऑफ ड्रग्स है जो आपको नहीं समझ में आ रहे, तो आई विल ट्राई टू मेक अ वीडियो ऑन दैट थिंग एज वेल. ठीक है, सो इस सेशन को मैंने बहुत शॉर्ट रखा है. हमने सिर्फ एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स के डेफिनेशन को एंड उसके क्लासिफिकेशन को देख लिया यहाँ पर. दैट इज इट फॉर दिस सेशन गाइस. आई होप यू फाउंड दिस कॉन्टेंट ओके वेरी मच यूजफुल. सो थैंक यू सो वेरी मच फॉर वॉचिंग गाइस. इफ यू फाउंड द कंटेंट यूजफुल देन डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल विच इज एम एस एम बी बी एस लेक्चर्स गाइस. ठीक है, एंड जो नेक्स्ट सेशन होने वाला है दैट इज ओके. अब जो आने वाले दो सेशन हो गए वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, बिकॉज वे आर गोइंग टू कवर अप द टाइप्स ऑफ रेजिस्टेंस ओके एंड द मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस. तो वहाँ पे शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं. ठीक है, टू गेट दैट थिंग. सो यप, दैट इज इट फॉर दिस सेशन गाइस. एज आई ऑलरेडी सेड यू ऑल, सी यू इन द नेक्स्ट वन. टिल दैट टाइम कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग एंड वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर द 100 सब्सक्राइबर थिंग गाइस.
let's aim for more subscribers ahead. And yep, if you have any questions, queries, do comment down, comment kiya karo thoda, theek hai? So that I would be understanding ki mujhe kya banana hai, kya nahi karna hai aage. So that is again very important, theek hai? So see you, bye bye.